गाइज रोहित भाई गए थे सुखचैन भाई के 4x4 और स्वराज 855 का टोचन देखने के लिए। तो टोचन को स्टार्ट कर दिया और स्वराज 855 को सुखचैन भाई के 4x4 ट्रैक्टर ने 4x2 के गियर में ही खींच लिया था, लेकिन स्वराज ट्रैक्टर वाले ने लगा दी लिफ्ट और लिफ्ट लगाने के बाद भी स्वराज 855 हार गया। और इसके बाद स्वराज ट्रैक्टर वाले ने ट्रैक्टर का हुक बराबर करने के लिए बोला, तो ट्रैक्टर का हुक बराबर करने के बाद फिर से कर दिया टोचन शुरू और फिर से स्वराज ट्रैक्टर हार गया। और जैसे कि स्वराज में न्यू टायर डले हुए थे तो उस भाई को अपने ट्रैक्टर के टायर घिसाने थे टोचन के लिए। तो स्वराज 855 से सुखचैन भाई के ट्रैक्टर को ब्रेक पर खींचने लगे, जिसके बाद टायर घिसने शुरू हो गए। तो टायर की ग्रिप बन जाने के बाद सुखचैन भाई के साथ दोबारा से किया टोचन और अब की बार सुखचैन भाई का ट्रैक्टर लगा दिया था 4x4 गियर में। और टोचन देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो लो गाइस टोचन के मजे।